आज हम सीखेंगे साउंड, आवाज़, जानवर और पक्षी की। किसी जानवर या पक्षी की आवाज़ को क्या बोलते हैं? ये आपके और हमारे सभी के एग्जाम में जरूर कहीं ना कहीं आते हैं। तो हमारा पहला वर्ड है पीजन। पीजन्स की आवाज़ को क्या बोलते हैं? कू। पीजन्स की आवाज़ को कू बोलते हैं। रेवंस, रेवंस क्रॉक। रिवर्स, रिवर्स मरमर, यानी नदी जो पानी के चलता है उस आवाज को क्या बोलते हैं? मरमर। सिल्क, सिल्क यानी कपड़ा, क्या बोलते हैं? रसल। वाटर, वाटर के पानी को बोलते हैं रिपल। वाटर की आवाज, पानी की आवाज क्या होती है? रिपल। वाइंड, वाइंड की आवाज होती है विशल, सीटी जैसी आवाज, क्या बोलते हैं? वाइंड की आवाज को विशल बोलते हैं। वाटर की आवाज को रिपल बोलते हैं, सिल्क की आवाज को रसल